الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار واجب التكريم سامعین کرام سورة المائدہ اور وہ 72 نمبر آیت ہے جڑی میں خدا ایک حصہ پڑھیا اس آیت کریمہ دے بارے سے جو کچھ عرض کرنا بعد سے کئی ساری باتیں اس خطبہ جمعہ سے اکٹھیاں ہو گئی ہیں جنہاں تو سب سے پہلی چیز ہے باد سبا جو آج بہت مشک بار ہے شاید ہوا کے رخ پہ کھلی زلف یار ہے میرے ہی محلے سے مدینہ ٹاؤن ملت ٹاؤن ایک بچہ عمرے تے جا رہا سی وہ پھر مینو نے دعوت دیتی بھی میرے کو آؤ بیٹھے مغرب تو عشاء تک تو مدینہ منورہ دا انہیں نا پھر میرے دل دے اندر خیال پختہ کر لیتا کہ کتنا خوش قسمت آدمی ہے تو میں انہوں کیا بیٹا میں ایک سال رمضان مبارک سے عمرے تے گیا تو مدینہ منورہ دی مسجد دیوار دے نار باہر بیٹھا سی عرب بھی اس وقت کچھ بیٹھے سی اور وہ افطاری دا سامان سی تے میرے تے کچھ ایسی حالت تاری گئی میں بہت اور ایک عربی زبان دا شعر میں دہرایا وہ بھی بڑا روئے اور انہوں نے آخیا کہ ذاک ہے صریح الایمان اے یار ایمان ہے اسی اتھے رہنے مگر نہیں سارے دلان چ شاہ نہیں بیتی بے رسول اللہ تابا نسیمہ فمل مسک والکافور والسندل الرب رسول اللہ دی خوشبو پاروں مدینہ شریف دی ہر شے خوشبودار ہو گئی تو کستوری اور سندل اور جڑے اس طرح دی خوشبوؤں دا کتھے مقابلہ کر سکدی آدمی سوچے بھی پاک ترتی ہے جتھے اللہ دے رسول کمے اس ممبر سے بیٹھے اس محراب سے نماز پڑھائی ساری زندگی آپ دی اتھے گزری کو بعد چلے گئے اس وے نال ہور بھی ساتھی بھی بندے سی سی سو مسجد کو بعد بھی جسے بیٹھے تو اتھے بھی میں نال نال ریکارڈ بھی کر دی سی تو اس وقت بھی ایک شعر پڑھیا فارسی زبان دا تو بہر رہے کہ رفتی سر خود نے مارا جس جس ترتی تو اللہ دے رسول پھریا اسی اتھے اپنے ہن متھے لاؤندے پھردے ہیں با امید آ کے روز قدم نہاد باش اس امید تے شاید اتھے تیرے قدم مبارک آئے ہوں تو بڑا ہی خوش قسمت وہ آدمی ہے جڑا مکے نوں جاندا جڑا مدینہ منورہ نوں جاندا اودی قسمت دا کوئی مقابلہ نہیں کر ایڈا وڈا انعام ہے اوتھے رب دا میرا وڈا بچہ روز بھی کرا ہے حج تو اپنے بھراواں نوں آندا تسی جڑے پیسے گھندے جنم 2 لاکھ لگ جاندا 3 لاکھ جاندا جدوں اوتھے آدمی چلا جاندا تو سمجھدا کہ پیسے شیسے کچھ بھی نہیں ایلے مقابلے کوئی چیز نہیں جڑی رب نے مینوں نصیب کی آدمی اپنی زندگی بیت اللہ شریف چادری دے اور سوچے ابراہیم علیہ السلام تو لے کے کنے پاک نبیاں اور صدیقین شہداء صحابہ اور اولیاء دے قدم اتھے لگے جس جگہ تے میں کھڑا شاید اتھے رسولہ کھڑے ہوئے اسے اپنی قسمت تے پھر ناد کردا مینوں رب نے کتھے پہنچاتا مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمت اللہ علیہ جدوں حرم شریف بہنا کعبے شریف نو ویکھنا دے نال رونا تے پڑھنا کہاں میں اور کہاں یہ صحبت گر نسیم صبح تیری مہربانی حضرت رب تم نے تھلایا ورنہ میرے جیسا ناکارا آدمی اور تیرے گھر چ حاضر رسول اللہ کے سامنے حاضر تو پہلی گل چ جڑی سی میں سمجھا کہ میرے جڑا نا حال تاری اگر میرا بیان نہ کراں شاید پھاٹی جاواں اس سے تھوڑا جا تھوڑے سامنے تذکرہ مناسب سمجھے کہ اس بچے دا مدینہ مدینہ جاندا ارادہ اور مکہ معظمہ وہ دن میرے دل جڑا حیران پیدا ہویا تھوڑے سامنے بیان کرتا اور اس موقع تے جدوں میں کوئی جاندا پھر میرے دوست ہن پتا چل رہا فوت ہو گئے مولانا بالکل احمد علی صاحب اللہ تعالیٰ رحمت فرمائے تو انہوں نے اشعار بھی جڑے نا بس میرے ذہن پھر گھومتے جدوں انہوں بیچارے نے لکھیا جیم جا کھا چٹھیے دکھ پریے پہلے پہل سلام دعا دے
दूरों दूर सिंधियां बेलियां दी कुछ खैर दी खबर लिया दे साडे दिलां दे रोग समेत सीने उत्थे जाके खोल सुना दे भावें मिले ना मिले जवाब सानू दुखी दिलां दी अर्ज पहुंचा दे। बड़ी बात मुसलमान होके जिहड़ा मक्के मदीने दा रुख नहीं करदा एवें हजरत उमर रज़ी ने आख्या मैनू फिरसत दिओ ते मुसलमान सरफ़ना जिहड़े लोग अमीर हुंदे आ हज ते नहीं गए उन्हां दी फिरसत दिओ ताकि मैं उन्हां ते जिज़िया लगा लिया काफरां दा टैक्स उन्हां ते हज कर दिया। ये कहदे मुसलमान जिन्हां नूं कदी ख्याल नहीं आया मक्के जाइए मदीना शरीफ जाइए। इस सिलसिले च हदीस पाक बयान करके फिर इंशाअल्लाह अगली बात वाला उन्हें सही बुखारी है पहली जिल्द बच्चा लाया दूसरी चाहिए नहीं दूसरी। अल्लाह अकबर सईद कायनात फखरे मौजूदात हजरत मोहम्मद रसूल सल्लम मेंबर ते सी खुतबा दे रहा उस एक शख्स जरा वो सामने वाले पास्यों मस्जिद दाखिल होया और उन्हें अल्लाह के रसूल अगे सामने खड़े होकर आख्या या रसूल हलाकत मुआशी के जानवर मर गए कैद साली सी बारिश कोई ना हो वन कता तो सुबर ते रस्ते भी रुक गए कोई मुसाफर सफर नहीं कर रहा फदुल्लाह भी सुना अल्लाह के दुआ करो मैं अल्लाह सानू बारिश दे। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसे खुतबे च हाथ उठा लै तीन वारी आख्या अल्लाह मस्क ना अल्लाह मस्क बारिश दे तो हजरत अनस रज़ी ने फरमाउंदे अल्लाह की कसम सानू जमीन च किते भी कोई बदल का टुकड़ा नजर नहीं सी आउंदा मगर हजूर की इस दुआ दे उसे वेले मदीने शरीफ नू बदलां ने घेर लिया और तड़ातड़ बारिश होनी शुरू हो गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक जरा सी मुस्कराया हजूर के चेहरे पर खुशी के आसार नजर आए तो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर आंदे रुबा माज कर कौल शायर वान आंदुर इलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्तस्की 1009 नंबर है हदीसा कि मैं नबी अलैहि सलाम के चेहरे में उसे वेख रहा थी तो मैनू उसे शायर का शेर याद आया हजूर मेंबर तो नहीं उतरे तो परनाले जड़े से ना तड़ा ताड़ो बरसने शुरू हुए तो शायर का शेर जरा याद किया मैं वाह ज्यादा जुस तस्कर राम वजे शमाल अलीतामा इसमत अलीलामे के शायर ने आख्या यहो जहा गोरे मुखड़े वाला जेदे चेहरे का हवाला दे के लोग बारिश मंगते हैं कि अल्लाह ये सदके नहीं बरा है शमाल अलीतामा यतीमा का सरप्रस्त इसमत अलीलाम अली और बेवावा का खैर खार हामी वह कौल अभी चल और हुआ शेर भी रसूला के चाचे अबू तालिब ने किसी मौका से किया मौका यह होया भी कुफार सारे जड़े से उन्होंने फैसला कर लिया भी ये दीन पर जाता वादा मुसलमानों को दुख दे के वेख लिया नहीं तरक्की होंगी जाती है आखिर सारे मक्के ने फैसला कर लिया भी या हाशमी नबी अलैहिस्सलाम साढ़े हवाले कर दें असी ये जो मर्जी करिए तो जे गल नहीं मनते तो इन्हों का बाइकाट कर दौ ना इन्हों को रिश्ता नाता करे ना इन्हों के हाथ से कोई सौदा बेचे कोई मेल जोड़ इन्हों तीन साल वास्ते फिर हजरत अली के वालद अबू तालिब नबी अलैहिस्सलाम सारे लैके उस काठी बंद हो गए उस मौका से हाफिज इब्न हजर फिर 496 सफा कसीदे चो कुछ हिस्सा लिखा कि जो उन्होंने लोगों ने फैसला किया तो अबू तालिब ने फिर अपने खानदान के लोगों ने लिखा किया गजब तो व बैत अल्लाह नुबजा मुहम्मद और तुसी काफिर हो अल्लाह की कसम झूठ बोलते तो गुमान और ख्याल हो गया कि असं रसूलों को तुहाडे हवाले कर दें अल्लाह का नबी मैं तुम दे दिया गजब तुम व बैत अल्लाह मैनू काबे की कसम है तुम झूठे जे जे तुमने ख्याल किया कि तुम दबा लो गिर मैं हजूर न दे दूंगा वलम मानो तो आय हवला हो अजे तो नेताबाजी नहीं हुई तो ना आप तीर चले तो मैं मुफ्त तुम्हें फड़ा दें असं जाना ना पहला दे देंगे नुसरे मोहता नुसरला हौलाओ रसूलों देने तो पहला असं आप इर्द गिर्द सारे शहीद हो जाए मारे जाएंगे हाशमी फिर तुम भावें कर लियो वलम जब यहोजी जंग हुई ना सानू अपने पुत्र भी भुल गए तो बेटियां भी भुल गए उदो भावें तुम ये काम करो वरना कभी नहीं हो सकता वो फिर यह अशार भी कहे वाहिए इनू तुम साढ़े को मंगते जो जब हवाला दे रब को बारिशा मंगते
ਸਿਮਾਰ ਅਲੀ ਤਾਮ ਇਸ ਮਾਤਾ ਲੈ ਰਾਮ ਅਲੀ ਤਾਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਆਉਂਦੇ ਮੈਂ ਉਸ ਵੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਵੇਖ ਕੇ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਪੜਿਆ ਔਰ ਖੁਦ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਦੇ ਅਸ਼ਾਰ ਯਾਦ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਾਏ। ਇਹ ਤੇ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਮੁਨਾਸਬਤ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਨਾ ਬੁਖਾਰ ਕੱਢ ਲਿਆ, ਵਰਨਾ ਮਦੀਨਾ ਮਦੀਨਾ ਹੀ ਹੈ, ਗਿਆ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਉਹ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਦੂਸਰੀ ਬਾਤ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹੀ, ਉਹਦਾ ਹਵਾਲਾ ਹੈ ਕਿ ਰਸੂਲ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵਸਲਾਮ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਜੋ ਪਹੁੰਚਣ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਮਜ਼ਮੂਨ ਬਹੁਤ ਬਿਆਨ ਹੋਇਆ ਕਿ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਜਿਸ ਗਿਆਨ ਔਰ ਜੰਨਤ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਇਸ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਨੂੰ ਸਮਝਣ 'ਚ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗਲਤੀ ਲੱਗੀ ਅਤੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹਦਾ ਗਲਤ ਮਤਲਬ ਵੀ ਲੋਕ ਸਮਝ ਸਕਦੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਲਾ ਇਲਾਹ ਕਹਿ ਦਿਓ ਮੁੜ ਕੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਦੇ ਫਿਰੋ। ਤੋ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਤਕਰੀਰ 'ਚ ਕੁਛ ਇਹਦਾ ਵੀ ਬਿਆਨ ਹੋਣਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲਾ ਇਲਾਹ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਜੰਨਤ ਜਾਣਾ, ਉਸਨੇ ਇਹਦੇ ਕੀ ਸਪੇਜ ਆ ਔਰ ਮਦਾਰਜ ਆ। ਹੋਇਆ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮਾਜ਼ ਬਿਨ ਜਬਰ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਨੇ ਸਵਾਰੀ 'ਚੋਂ ਬੈਠੇ ਸੀ ਆਪਦੇ ਨਾਲ, ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਜ਼ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲਾ, ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਜਿਸ ਲਾ ਇਲਾਹ ਕਿਹਾ ਨਾ ਸੱਚੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਦਾਖਲ ਜੰਨਤ, ਜੰਨਤ 'ਚੋਂ ਦਾਖਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਦੀ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਮੌਕਾ 'ਤੇ ਆਖਿਆ। ਅਤੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਵੀ ਆਖਿਆ ਵੀ ਯਾਰ ਸੁਰਾ ਸੀ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਿਸ਼ਾਰਤ ਦੇ ਦੀਏ, ਪਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਤੱਕ ਲੂ, ਉਹ ਫਿਰ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਕਰਕੇ ਬਹਿ ਜਾਣਗੇ, ਅਮਲ ਛੱਡ ਪੈਣਗੇ, ਗਲਤ ਮਤਲਬ ਸਮਝ ਲੈਣਗੇ, ਬਿਆਨ ਨਾ ਕੀਤਾ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਲਈ ਇਹ ਸਮਝੋ 299 ਔਰ 300 ਸਫ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ, ਸਿਲਸਿਲਾਤੁਲ ਅਹਾਦੀਸ ਸਹੀਆ ਔਰ ਤੀਸਰੀ ਜਿਲਦ ਆ। ਇੱਥੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਦੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਹੀਆਂ। ਵਖਤ ਆਲਾ ਫੂਫੀ ਤਾਵੀਲ ਹਦੀਸ ਬਾਬ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਫਹੂਮ ਆ, ਕੀ ਮਤਲਬ ਆ? ਉਲਮਾ ਨੇ ਆਪ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤਾ। ਰਮਾ ਫੀ ਮਾ ਰਮਨ ਤਹਰੀਮ ਨਾਰ ਅਲਾ ਮਨ ਕਾਲਾ ਲਾ ਇਲਾ, ਅਰੇ ਵੀ ਆਪਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਦੋਜ਼ਖ ਦੀ ਅੱਗ ਹਰਾਮ ਹੈ। ਮਨ ਸਹਿਦਾ ਲਾ ਇਲਾ ਇਲੱਲਾ ਮੁਖਲਿਸ ਮਿਨ ਕਲਬੀ, ਜਿਹਨੇ ਖਲੂਸ ਦਿਲ ਨਾਲ ਦਿਲੋਂ ਲਾ ਇਲਾ ਕਿਹਾ, ਔ ਯਕੀਨ ਮਿਨ ਕਲਬਲਮ ਯਦਖਲ ਨਾਰ ਦਖਲ ਦਿਲ, ਜੰਨਤ ਜਾਊਗਾ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਉੱਤੇ ਦੋਜ਼ਖ ਦੀ ਅੱਗ ਹਰਾਮ ਕੀਤੀ। ਉਲਮਾ ਨੇ ਆਪ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤਾ। ਲਾ ਅਕਵਾਲਨ ਕਸੀਰਾ ਅਲਾਮਾ ਅਲਬਾਨੀ ਰਹਿਮਤੁਲ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਵੱਲਜ਼ੀ ਤਤਮਈਨੁ ਇਲੈਹ ਨਫਸ ਵਯਨ ਸ਼ਰੁ ਲਹ ਸਦਰ ਵਬੈਤਤਮੁ ਲਹ ਦਿਲਾ ਵਲਾ ਤਤਾਰਜ਼ ਅਨ ਤੁਹਮਲ ਅਲ ਅਹਵਾਲ ਸਲਾਸ, ਕਿ ਜਿਸ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਦਿਲ ਮੁਤਮਿਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਕਿ ਆਪਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਬਾਕੀ ਦੀਨ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਔਰ ਸੀਨਾ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦਲੀਲਾਂ ਵੀ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਕਿ ਕਲਮਾ ਗੋਗੋਈ 'ਚ ਦੋਜ਼ਖ ਜਾਣਾ ਹੀ ਨਾ, ਅਤੇ ਆਪਸ ਟਕਰਾਉਂਦੀਆਂ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਇਹ ਆ ਵੀ ਤਿੰਨਾਂ ਹਾਲਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਮਹਿਮੂਲ ਕੀਤਾ, ਤਿੰਨ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹਾਲਤਾਂ ਕਲਮਾ ਗਵਾਉਂਦੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਮਾਨੇ ਵੀ ਬਦਲਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਅਲ ਊਲਾ, ਪਹਿਲਾ ਉਹ ਗਰੋਹ ਜਿਹਨੇ ਲਾ ਲਾ ਕਿਹਾ, ਮਨ ਕਾਮਾ ਬਿਲਵਾਜ਼ਨ ਸ਼ਹਾਦੈਨ ਮਿਨ ਇਲਜ਼ਾਮ ਅਲਫਰਾਇਜ਼ ਵਲ ਜਾਦ ਅਨਿਲ ਹੁਰਮਾਤ, ਪਹਿਲਾ ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਕਲਮੇ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਫਿਰ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਫਰਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਆਇਤ ਕੀਤੇ ਪੂਰੇ ਕੀਤੇ ਅਤੇ ਹਰਾਮ ਤੋਂ ਬਚਿਆ। ਅਸਲ 'ਚ ਲਾ ਲਾ ਇਸ ਕਿਹਾ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਪੂਰਾ ਉਤਰਿਆ ਕਿ ਜੋ ਫਿਰ ਇਹ ਕਲਮਾ ਮੰਗਦਾ ਸੀ ਜੇ ਤੂੰ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਹੱਕ ਮੰਨਿਆ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ ਮੰਨ, ਜੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਰਸੂਲ ਤਸਲੀਮ ਕੀਤਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਤਾਤ ਕਰ, ਤਾਂ ਜਿਸ ਨੇ ਤਾਂ ਇਸ ਕਲਮੇ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਫਿਰ ਹਰ ਬੁਰਾਈ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਹਰ ਨੇਕ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਫਰ ਹਦੀਸ ਹੀਨ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਾਹਿਰੀ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਜੇ ਹਦੀਸ ਅਵਲ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਬਦਲਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਇਹੋ ਹੀ ਆ ਕਿ ਸਿੱਧਾ ਜੰਨਤ ਜਾਊਗਾ ਔਰ ਉੱਤੇ ਦੁੱਧ ਹਰਾਮ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੋਟਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਉਹ ਕਲਮੇ ਦਾ ਹੱਕ ਨਿਭਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਕਰਾਰ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਮੌਲਾਨਾ ਮੀਨ ਹਸਨ ਸਰਾਈ ਰਮਤੁਲਾ ਨੇ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਨਿਕਾਹ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਲੰਬੇ ਚੌੜੇ ਦਫ਼ਤਰ ਸੁਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਉਸ ਲੜਕੇ ਨੂੰ, ਤੇਰੇ ਤਿਆਹ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ, ਇੰਨਾ ਹੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇਰਾ ਨਿਕਾਹ ਜਨਾ ਕਰ, ਤੂੰ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਕਬੂਲ ਕੀਤੇ 'ਚ ਫਸ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਖਰਚਾ ਦੇ, ਮਕਾਨ ਦੇ, ਔਲਾਦ ਆ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਇਦਾਦ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਦੇ। ਜੇ ਉਹ ਕਹਿ ਭਾਈ ਮੈਂ ਤੇ ਕਾਫ ਬੇ ਵਾ ਲਾਮ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਕਬੂਲ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਕਹਾਣੀਆਂ ਕਿੱਥੇ ਸੀ, ਕਿੱਥੋਂ ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਪਹਿਲੀ ਵਿੱਚੇ ਸੀ ਨਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਗਰ ਲਾ ਇਲਾਹ ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਉਹਦਾ ਹੱਕ ਆ ਵੀ ਹੁਣ ਲਾ ਇਲਾਹ ਕਿਹਾ ਹੀ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਾ ਕਿਹਾ, ਹੁਣ ਇਹ ਪੂਰਾ ਕਰ ਕਿ ਬੁਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਨੇ ਹਰਾਮ ਕੀਤਾ, ਸਾਰੀ ਨੇਕੀਆਂ ਕਰ। ਅਗਰ ਇਹ ਆ ਹਾਲਤ ਉਸ ਕਲਮਾ ਗੋਲੀ, ਫਿਰ ਅਵਲ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਦੋਜ਼ਖ ਉੱਤੇ ਹਰਾਮ ਹੈ ਔਰ ਜੰਨਤ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਦਰਜੇ 'ਤੇ ਉਹ ਅਸਥਾਨੀ ਤਾਈਂ ਮੂੰਹ ਚਲਿਆ, ਬਕਦ ਕਾਮ ਬਿਲ ਅਰਕਾਨ ਖਮਸਾ ਵਲਾ ਕਿੰਨਹੁ ਰੁਬਮਾ ਤਾਵ ਹਨਾ ਬਾਦਲ ਵਾਜਬਾਦ ਵਰਤਖਬਾ ਬਾਦਲ ਮਾਰਮਾਨ। ਦੂਜੇ ਉਹ ਲੋਕ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੌਤ 'ਤੇ ਕਲਮਾ ਸ਼ਹਾਦਤ 'ਤੇ ਹੋਈ,
काफिर नहीं मरे, मुसलमान ही मरे, ते पंजे अरकान इस्लाम दे जड़े पूरे करते रहे, नमाजा पढ़िया, रोजे रखे, हज कीता, ज़कात दित्ती, तौहीद दे रहे। लेकिन कदी कदी उन्होंने को सुस्ती भी होगी कि कुछ फर्ज चीजा रह गई, कुछ आराम काम भी कर रहे। इन्हों का फिर वहाजा मिम्मा यद खुरफी मशीहत आला वैग फिर कमाफिल हदीस राती बाद हाजा वगैरह मिनला हदीस मुकफिर आतल मरफुआ। ये दूजे नंबर से है, इन्हों का मामला अल्लाह तला की मर्जी से है कि जे इन देकियां कुछ इनिया निकल आईया बाकी जिड़िया इन्ह गुणा मिटा देन, कफारा साबित हो जा, रबड़ की तरह टा देन, ना ढेर के ढेर निकियां तो अल्लाह तला इन्हों बख्श दे। सारे सब तो कल जी कबला ते तीसरा ग्रोह है तो इसे तरह ही ईमान ते रहा बिल्कुल वला किनो लमी कुंभ हक है, मगर उसने इस कलमे का हक अदा नहीं किया। वलाजन महारे मिला कमाफी जी से अभी दर मुतफक है ते हराम कम तो भी एक कलमा उन्होंने नहीं रोकया। जैसे कि हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी जी हदीस से आता बे आपने आख्या जिन्हें ला ला किया जन्नत चला जाना, भावें उन्हें जना किया भावें चोरी की, वैन जना वैन सर। ये तीसरा ग्रुप उगाल सुम्मा वायरा जाल कलम यामल मिनला माल मा इस देखो भी मगफरत अल्लाह, ते ना नाले ने को होर इनिया नेकियां ही कीतियां, चलो इन बुराइयां नू टक नहीं दियां, गुनाह ही करी गया तो तौहीद ते रहा। फहवान दखला फला यखलुद माहुम, अच्छा फहादा इन्नमा तहरुम अलैहिन नार अल्लती वजदल कुफार। तो ये हूँ जरा कि फरमाया उत्ते दोज़ख हराम है, ये फिर वह अग मुराद ली भी देगी जी काफर तैयार हुई कि काफर वाली अग तो नहीं जाऊगा जो हमेशा उत्थे रहे, उन जी गुनागार मुसलमान वाली है वो जाऊगा उतना पैना। पावा वैन दखला फला यखलुद माफिया, जाऊगा दोज़ख में उ हमेशा नहीं रहूगा, बल यखलुद मेरा बेशफात है वगैरह, फिर या अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की सिफारिश ना निकलाऊगा, या अल्लाह तआला रहम फरमा दे, सुम्मा यदखुल जन्ना वला बद आखिरकार लाजमन जन्नत दाखिल हो जाएगी। वहादा सरी फी कौली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आंदे खुद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे अपने इरशाद का मफहूम। यह गुनाहगारों ने आपने फरमाया मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह नफा तो यम बहरी, कि जिस ला इलाहा किया उन्हें कभी ना कभी यह कलमा फायदा दे दूंगा। यूसी बहू कबला जालिक मा साहब आओ, पहला हालां उन्हें जो कुछ किया पर उन्होंने भुगतना पवे भुगतूगा, मगर आखिर कलमा फायदा दू। तीन ग्रुप हो गए, एक ऐसा पक्का कलमे च रहा बुराइया तो बचा ने अव्वल नंबर जन्नत, ये दोज़ख दी अग हराम है। दूजा है बे नेकियां भी कीतियां मगर बुराइया भी नाल है, नेकियां इनियां बे बुराइया नूं मिटा देन, वह भी अल्लाह अपने फजल नाल बख्शूगा। तीसरे वो आ जिहड़े कलमा गो हो के नहीं बुरे कमां तों हटे दोज़ख जाणगे, मगर काफरां दी तरह हमेशा नहीं रहेंगे, भुगत के फिर आखिर ते नजात पा जाएंगे। वाहवा हदीसन सही कमा सयाती की ताकि इंशाला बरकमनी सबती वे मैं जरा हवाला दिता कि नबी अला सलाम ने फरमाया कभी ना कभी कलमा फायदा देगा अगर इस तो पहला जो कुछ किया पुजना पवे। सही हदीस है और 1932 नंबर से आऊगी अल्लाह सुबहान तला आप। एक तेन हदीसा की तशरी हो गई साफ सीधे तरीके कलमा गवा के तीन ग्रोह उन्होंने अपना अपना हाल है वो मुताबिक ही सलूक होना। बाकी ये ला इलाहा मेरे भराओ दोस्तों को छोटी जी शह नहीं, ये लाम अलफे वाली गल नहीं, ला इलाहा कितनी बड़ी बात है। जिन्हें अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ना कलंदर जो ज़ुहर से ला इलाहा कुछ भी नहीं रखता, अल्लाह के दरवेश बंदियां को सिर्फ ला इलाहा ही है, फकीह है शहर कारू है लुगत है हिजाजी का। मौली साहब को तो जाओ तो लाइब्रेरी अरबी के ढेर लगे है, मगर दरवेश को सिर्फ एक ला इलाहा। ला इलाहा की है? ला इलाह गोई बगोआ दरुए जा ताजे अंदा में तो आए दुए जा, जे ला इलाह कहना तो दिलों कह ताकि तेरे अंदर फिर ना अपने प्यारे अल्लाह की खुशबू नजर आवे, तू उस रंग चरंगे आ जा जरा तेरे रब का वो सिफतां तेरे अंदर भी आ जा। हर फशद लब तू बदे ला धन आंदा ला इलाह को छोटी जी गल, जे सच्चे दिलों कहेंगा जदों जबान अंदर जाता जाता जिंदगी अफदाल धन मजा ही कुछ होर हो जाता, बंदा ही बदल जाता तो कायनात तब्दील हो जाती है। इस तो ला इलाह इल्ला ए ला इलाह के वारस बाकी नहीं है तुझ में गुफ्तार दिल बराना किरदार काहिरान। ला इलाह तू मनता हूं दो शायद से गुफ्तगु मुसलमान करता दुनिया के दिल मोह लेंदा, तलवार की एड्डी लोड़ नहीं जी पी दुनिया की जबान से कायल हो जाती। अब तुहाडे सामने तातारी उठे जिहड़े लोग तारीख में पढ़ रहे वो जानते भी जो तातारी आए उस मुसलमान यही समझ लिया भी हुण कयामत जी
और वह सिर कट कट के ढेरियां लाते जिला मनार उच्चा आ जाए ढेरी उन्होंने सब तो ज्यादा इनाम मिलता मुसलमान का खून पानी की तरह बहा दे और सियाख साधी रमदुल्ला वर्गे उस वे रोए ए रसूला अगर तुम क्यामत निकलना कबर चो तो निकलो क्यामत चमत आई हुई मगर रब ने उन्होंने मुसलमान कर दिता अयां है यूर शेता हर के अफसाने पासबा मिल गए काबे को सनम खाले मुड़के उ मुसलमान होए और इन्नी दीन की खिदमत की जा सारिया फिका दिन किताबा ज्यादा और ततारियां नहीं लिखवाई इन्ना काम होया फिर अंदाजा नहीं तो सिर्फ गुफ्तार दिल बना कहला दे कि नेक बंदे की जी ना दिल में मोहरने वाली गुफ्तगू कोई उन्हें तलवार नहीं चलाए मिसकीन आदमी जंगल जरा शहजादा सी ततारी शिकार में जाता तो उन्हें पाबंदी लाई थी इन्नी नफरत सी मुसलमानों मैं जब शिकार में जावा ना तो फौज इंतजाम करे कोई मुसलमान मेरे पाथे ना लगे मैं कुत्ता देख लेना बर्दाश्त करता मुसलमान नहीं देखना चाहता बड़ा पैरा होंदा मगर एक दिन अल्लाह ने पहुंचाना सी एक बुजुर्ग शिकार गाजना मत्थे लग गया उन्हें दाढ़ी देख के आख्या भी तू कौन है उन्हें आख्या मैं मुसलिम है तेरा ना उन्हें आख्या जमालुद्दीन है कितों का ईरानी है तो गुस्से जो ने आख्या अग बरसी हो देखा उन्हें आख्या तू बेहतर है या मेरा कुत्ता बेहतर शेख ने बुरा नहीं बनाया गुफ्तार दिल बराना बड़े प्यार ना उन्हें आख्या सुल्तान अगर मैं ईमान लैके चला गया तो मैं तेरे कुत्ते ना बेहतर है वरना मैं कुत्ते तो बेहतर हिल गया आख्या वो ईमान की है थोड़ी जी बातचीत हुई कह लगा हूँ मैं शहजादा मेरे बस कुछ नहीं जदों तू सुने ना मैं तुगलक तीमूर हुक्मरान बन गया उदों तू मैनू जरूर आके मिलना गल हो चले गया शायद बाद बड़ी मुद बाद पहुंचे पता लगा भी तो बादशाह बन चुका मिलने की कोशिश की सख्ती होनी नहीं सी रही मगर मिलने का कोई तरीका ना वो मर की दीवार ना ही बह गया जान माल सारी वक्त होना तो अपनी नमाज पढ़ लेनी चादान भी कुछ कह लेनी एक दिन वो सुबह के वक्त ही अव्वल वक्त जाग गया तो महल की छत पर टहलता सी तो उन्हें सिपाहियों ने पूछा भाई की आवाज़ तो उन्होंने आख्या एक मुसाफिर है कई दिनों से इतने ठहरिया तो इस तरह वो आवाज़ देता उन्हें आख्या पेश करो जो मिलया तो उन्हें आख्या सुल्तान एक वक्त सी इस तरह सहरा के अंदर शिकारगाह मेरी तेरी मुलाकात हुई तेरा वादा उन्हें आख्या ठीक है वजीर अमीर उन्होंने बुला के आख्या गल सुन मैं मुद्दत हुई अब इस्लाम ले आ चुका फिर तुहाडे परों नहीं इज़हार किया तुसीं गल करो मेरा साथ देना उन्हें आख्या सुल्तान सानू किन्नी मुद्दत हुई अंदर वड़ के नमाजा पढ़ते इस तो बदल गई बनी मैं ए ला इला के वारस बाकी नहीं है तुझ में गुफ्तार दिल बराना किरदार काहिराना गुफ्तगू तो दिलों मोहन वाली और किरदार दुनिया से गालब आने वाला एजी बेबसीर कमजोरी से तस्मियां घुमाई जाओ छित्र खाई जाओ इस्लाम है ना मुसलमान सारी दुनिया से गालब सी तो कलमा जरा बारे किया गया जे ते तू यकीन करें ईन दो हरफे ला इला गुफ्तार ने एक बोल नहीं जबान का ला इला जरबस तो जरबे कारियस ये ऐसी चोट है कि कुफर दे सारे ऐवान ने तबाह होकर रह जाते तो मुसलमान बने चल तो हम अगला टुकड़ा है कुल तो फिल हदीस दिलालत जाहिरा अला अन मुस्लिम ला यस्तहिक्कु मग़फ़िरत अल्लाह इल्ला ज़ालिक अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला व लम युशरिक बी शैअ एक दूसरी हदीस है 1315 नंबर सफ़े जी इहदे च कुछ अमाल भी आए कि मल लक अल्लाह ला युशरिक बी शैअ जरा अल्लाह तारा में इस हालत मिलेगा ना कि शिरक ना करता होगा युसल सलावात खम्स पांच नमाजा पढ़ता होगा वही सूम रमजान रमजान से एक रोजे वो फिर आलो बख्शा जाऊगा खुल तो आप लाओ बशरम या रसूल तो कहेंगे मैं आख्या अल्लाह रसूल फिर लोगों ने दस दें कार अमल नहीं अमल कर दे तो इस हदीस पाक से लामा साहब फरमाते बेद चो पता लगा भी ला अल्लाह का मतलब यह भी शिरक नहीं करता मरना चाहिए शिरक वाले की बख्श नहीं होनी वह ऐत भी कुरान पाक की जी मैं पढ़ी ओए हुई थी इन मई शिरक बिल्ला कदर रमल्लाहन शिरक करने वाले ते अल्लाह ने जन्नत हराम कर दी है वमा वाह नार दोज खुदा ठिकाणा है वमा रिजवाल मीना में अनुसार योजा जुलम करने वाले भी अल्लाह का हक हो के बंद देता वो बंदे से गुलाम से अल्लाह का ताज चुके और उन्होंने सिर से रख दिता वलिया नबिया के फरमाया योजा जालमन उस दिन कोई मददगार नहीं मिलना कोई हिमायत नहीं आना जिन्हों के भरोसे से बैठे ना तो नबी वाली आवे वो आप सिर सिट के खड़े होंगे क्यों तुम एक खतरा मुल लें जी तो फरमाते हदीस पाक था कि जरा इस तरह मिले रब न कि शिरक ना करता तो फिर इस तो साफ पता लगा कि मुसलमान भी बख्शिश का हकदार ही होना कि अल्लाह तला शरीक ना करे जाले कि लेना शिरक अकबर अकबर
शिरक सारे गुना तो वड्डा गुना कमा मारू। फिर हदीस सही है और हदीस पाक दे अंदर हजूर ने बार बार फरमाया जदों पूछा सब तो वड्डा गुना की है फरमाया तू अल्लाह दे नाल शरीक करें वमन हमला यदर और ना जरार और आय कल दीन यही शुना मा ना वे सलू ना सलात ना वे सुम ना सलात स्याम ना ए उन साडे बदनसीब पाइया का जिक्र कर रहा है लामा साहब। इतों फिर पता चलता भी किन्ने पटके हुए हैं जेडे साडे नाल नमाजा पढ़ते हैं साड़ी तरह ही वो जी रहे हैं रोजे रखते हैं वला किन्नम युवाकिबुना अनवाम मैन शिरकियात बदकिस्मती ना पंडित और ब्राह्मण के पादरिया और ईसाइया तरह इन्होंने मौलवियों ने बेवकूफ बनाता शिरक च फसे है बुत परस्ती कर रहे मगर बेचारे समझते नहीं असि मुसलमान ही नमाजा पढ़ने इन्हों पर अफसोस किया कि साढ़े दीनी भाई जे कि आए इन्होंने अपने आप को तबाही का समान मे कुछ नमूना बयान किया कल इस्तिगासा दे बिल मौता मिल औलिया व सालिहीन शिरक चल रहा कि जड़े लोग फौत हो गए उन्होंने नेक बंद तो मदद मंग दी या दाता या गौसे आदम या रसूल्ला या अली शिरक हो रहा खुला शिरक छोटे मोटे शिरक जो शिरक खबी बहुत मामूली शिरक जली है कि जो कम अल्लाह को लैन थे बंद को शुरू कर सकते इस गासा वदवादा अल्लाह तो सा दूजा आवाजा देंगे कोई मुश्किल बनती है या फलां साड़ी मद फरमा बल्कि नऊज बिला चंगे भले आलमा ने एक नमाज लिखी है सलात गौसी है कि दो रकत पढ़ो काबे मूंह करके वह काबे पढ़ो मुड़के बगदाद मूंह कर लो तो यारह कदम उठाओ यारह कदम से एक एक गौसे आदम का नाम लिखा या मोजुद्दीन या बिलकार आवाजा एक एक पैर चुकी जाओ और यह आवाजा दे जाओ क्यों काबे आया ने मुड़के जवाब देता सी हूँ नहीं मैं तेरी सुननी कोई खुदा का खौफ करो है इस तो फरमाया साढ़े भाई आ नमाजा पढ़ रहे रोजे रख दे समझदार है मगर शिरक फसे है नहीं सोचते भी हजूर ने खुद फरमाया जे शिरक ना कर दे मरोगे तद मुझद तो अल्लाह तला बख्श दे वजे नजरे लम जिमें अल्लाह तला दुरबानियां वो जानवर जबा होंगे इस तरह ही इन्होंने चढ़ावे है इन्होंने भी लोग फलाने का बकरा जबा हो रहा है फलान की न्याज दे रहे हैं भाई जुनून बिजार क्यों कर कहें काम करके बड़ा कुरब अल्लाह का हासिल कर रहे हैं तो बलिया खुश कर रहे हैं है हाथ आंदे तौबा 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 अन होना कम जारिक दन लदीन कफरू फबैल लदीन कफरू मिन नार बिल्कुल आंदे उन्होंने लोगों के ख्याल है जेडे काफिर है और यहोजे काफर दो ही ठिकाणा अपने मुसलमान भरावान से बेचारे रोए नमाजा रोजा करके तुम गर्क होंगे जाते शिरक फसे फाला कुल मन कान मुबतलम बिशैम मिन ज़ालिक मिन इख्वानिन अल-मुस्लिमीन साढ़े जिन्हें मुसलमान पढ़ा ना किसी फिरके दे जरा इन चीज़ों फसया उत्ते लाजम है बादरू जल्दी कर पजतू बेला रब्बिल आलमीन कायनात दे मालिक को तौबा कर लन वला सबीला इला ज़ालिक इल्ला बिल-इल्म नाफ़िअ अल-मुस्तक़ा मिन अल-किताब वस-सुन्नत ते उन्हें चिर नहीं नसीब होनी तौबा जब तक सही इलम ना हासिल करो और इलम कुरान और हदीस तो होवे कहानियां किसे ना उन्हें मारी चढ़ गया फलाने पीर ने आ कर देता फलाने अफसाने ना सुनावे कुरान पढ़ो तो सुनन पढ़ो तो हमें पता लगे वह मफसूस ही कुछ बोला मायना रहमतुल्लाह ताला और वो सही इलम जड़ा कुरान सुनन दे साडे उलमा दी किताबां जो बिल्कुल फैलिया रब खास मिन शेख अल इस्लाम इब्न तैमिया और तिर्मीज़ इब्न क़य्यिम अल जौज़िया मन नहा नहवा मुसारा सबील खास करके इब्न तैमिया और उहदे शागिर्द इब्न क़य्यिम उन्होंने किताबा और जो उन्होंने रस्ते चले पढ़िया शेख ने इस रस्ते सतवीं सदी हिजरी बड़े दुख उठाए बल्कि नूर का मीनार कायम किया उदों भी पूरी दुनिया गर्क हो गई उत्थे रौज़ा बनया उत्थे गुंबद बनया सजदे हो रहा है तवाफ हो रहा है नजर आ रहा है इमाम ने झंडा गड़ दिता कि रब ने ला ला सिखाया सी तुसी क्यों है खुदा दे नेक बंदे नूं खुदा दे थां बना लिया बड़े दुख उठाए वला इसदना नमन ज़ालिक बाद मन युहिल मन मुवस्सिसीन बैन हाज शिरकियात नमाया कुरबात व तसरात तांदे चीज नूं एवें सुन के ना कि जिहड़े लोग वसवसे पाउंदे नहीं ये शिरक कोई नहीं ये ते वसीला है कुरबत या फलां है गलां पा करके ना उत्ते समझ पाउडर लाउंदे ये ना धोखा खा जो फैन नशान की जारिक शान मन अखबरान मन नबी सल्लम मिम यस्तहिलून बादल मुहर्रमात बिकौल यसमूना बगैर इसमें यह वही लोग है जिन्हों का अल्लाह के रसूल ने दस्या वैसे लोग आएंगे जो सारे हराम कम हलाल कर रहे ना उन्होंने बदल लैणगे शिरक का ना वसीला रख लेंगे जेडे न्याजा गैर उल्लाह दी उहदा ना ही सारे सवाब रख लफज बदल लैणगे कम सारा ही हाँ
نصیحتن وجہ الی من یہم و امر اخرج من اخوان المسلمین المذللین آندے جنے بھی میرے مسلمان بھرا نوں تے پٹکے ہوئے اے میں خیر خائی نہ انہاں نوں نصیحت کر رہا کہ آخرت دی فکر کرو قبل آئیں آتے یوم یحکو فی قول رب العالمین فی باز باز العبادین اس تو پہلا کہ اللہ رب العالمین دی گل سچ ہو جائے جڑا اسے اپنے پٹکے بندیاں نوں کہوگا وقدم نہ الام عملو من عملن فجلنا ہبا منصور کہ جے کچھ نیکیاں کرن گے بھی نہ شرک دے نال تے اسیں او ساریاں گرد و غبار بنا کے اڑا دیاں گے تے تہاڈی کسے نیکی دی کوئی قدر نہیں تسی ہور گناہ کر لیں گے اتے بھی جدوں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان دے بعد دے نبیاں دے صحیفے پڑھی دے قرآن تے ہر آدمی جنہیں اللہ تعالیٰ نے کچھ غیرت دتی نا بیوی دی ہر غلطی نو معاف کر سکدا کام نہیں چنگا کر دی بول دی یا لڑ دی گزارا کر سکدا مگر جو آخری حد وی بھلانگ جائے بے خاون دے اس حق کسے نو شریک کر دے جڑا اوہدا خاص حق کسی ہور نہ جرانا لا دے پھر غیرت مند خاون کبھی برداشت نہیں کرے اس تو قرآن پاک تسی ویکھ لو سورہ النور دے اندر زانی اور مشرک نو برابر نہ کر ایک سطح تے کھڑے کہ زانی عورت نہ نکاح کرے یا زانی مرد یا مشرک مرد اور زانی مرد نال نکاح کرے یا زانی عورت یا مشرک عورت انہوں نے ایک سمجھو خطوط زانی جانا زانی یا مشرک زانی یا مشرک مزاج ایک کوئی ہے کیوں بھی خسم دے انہوں نے تکے کھان دی پھر دی کھے کھان دی ہے اور یہ بھی سچا خدا موجود ہے ہر وقت تیریاں فریاداں سن لی نہ آوازاں دیندا حضور ربکم مینوں آواز دیو میں تہاڈیاں دعاواں قبول کروں گا اوتے اعتبار نہیں بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نہ امید یہ کافری نہیں تو بتا اور کافری کیا ادھوں بڑا جرم ہونا جڑا شاہ رگوں نیڑے سے اتنے انہوں کوٹھے سے چڑھاتا میں نہیں کوٹھے سے چلنا تو پوڑی چاہیے کوٹھے سے چڑھے آ رہا جنہوں تھی پوڑی لا کے جا کے لبنا اللہ کا خوف کرو کوئی آتا جی افسر نو ملنا چپڑاسیاں ملنا پڑنا وہ چپڑاسیاں دس منا پنڈا بندر صاحب نو کوئی پتا نہیں بھی بےچارا کی فریاد لے کے اللہ یہو جا ماد اللہ کیوں ایسیا مثال کر سرا تب اللہ علیہ مثال اللہ آتا میرے لیے مثال کیوں کر دے کیوں ہے دنیا کے بادشاہ ہوں مجھے سمجھا تھی میں تمہیں پیدا کر کے کہتے چلا گیا اس تو اللہ نے ناراض کروں گی جن یہ گھر نہ میں رب تو سوا دوجے کو منگے اب دعا ہے حوالے بادا حضور نے آخیا دعا کوئی چھوڑی جی شاید جدو تھی کہ آواز دیتی یا غوث مل تھی وہی بندگی کر تھی وہ پجاری بن گئے تو خدا بن گیا اللہ منیا ہی چل جاتا مشکل بنے تو آدمی انہوں پکارے اور وہی مدد کرے نفع اور نقصان کا مالک جڑا ہوئے اللہ الہ کا ترجمہ ہی ہے ایسا با اختیار مختار کل جڑے ہر مشکل نو حل کر سکے امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس تو بڑی پیاری بات کی کہ حکم ہے قرآن پر اللہ دی بات کرو اسی میں اللہ تو سوائے بات دے لائق کوئی نہیں عبادت ہے کہ فال عبادت عبارت ہونا انیل اعتقاد و شعور بیان للمعبود سلطنت غیب دیا یہ بھی سمجھو ایک مغالطے کی بڑی وڈی گل اتو شیطان دھوکھا دینا بے مدد اسی آپس بھی منگتے ہیں مینو کوئی مشکل بن رہی ہے میں شاید دس روپیے دے دے صوفی صاحب تھی مینو کوئی روٹی لیا کے کھوا دیو مدد تو منگ رہے ایک پاسے اللہ دا میرے تو سب مدد نہ منگو اے آو سمجھو پھسلن دا مقام جتھے بڑے بڑے ڈب گئے بھی یہ دوان پہ درمیان لکیر نہیں کھینچ سکتے بھی بندیاں دی مدد دی حد کتھوں تک ہے جڑی کوئی شرک نہیں ایک دوسرے دا حکم ہے کہ دے دے کوئی چار پیسے ہو غریباں دی مدد کرے جڑا آدمی مالدار ہے وہ اپنا کھانا مسکیناں نوں کھلاوے ایک پاسے مدد ہے پوری دنیا چل رہی ہے یہ شرک بھی کوئی نہیں ایک پاسے ابھی تھی کسی نے پکارا اور مدد منگی تو تھوڑا بڑا غرق ہو گیا اس تو یہ لائن کھچنی جڑی کتنے جا کے شرک شروع ہوں گا اصل مسئلہ ہے تو امام ابن قیم دی یہ بات میں تھوڑے سامنے پڑھنا شاید اتنا ذہن کوئی صاف ہو جائے کہ اگر تھوڑے ذہن سے یہ بندہ بے بس ہے کوئی شاید نہیں دوائی ہوئی تو ڈاکٹر دے دوں گا ورنہ یہ کوئی طاقت نہیں ہے صرف کہہ دے ہو جا تندرستی یہ طاقت کوئی نہیں اسباب دے متحت ہے بےچارا کئی بڑی بھی بس ہے پیسے جیب چوگا غریب نو کوئی ہے نہیں چوک یار ایسے جیب کھا لی اپنی بے بسی اظہار کر دوں گا یہ بندیاں دی آپس ایک دوسرے کی مرد ہے یہ کوئی شرک نہیں یہ تو آدمی سمجھتا میری طرح دے محتاج ہے یار دو چار پیسے گوا دیا کچھ نہیں اسے تو کدی گھر بیٹھا پھر نہیں پکارتا بہدر جی میری مدد کرو وہ آتا کول آؤں گا یار پیسے تو جیب جاؤں دے دے ورنہ کچھ نہیں یہ ہے جی محتاج جی محتاج کو مدد منگنی ہے یہ کچھ نہیں بگڑتا یہ شرک نہیں جب یہ سرحد تھی پار کر گئے کہ نہیں یہ کوئی باطنی طاقت ہے سارے لیے اسی نہیں سمجھ سکتے نہ اسی محنت نہ حاصل ہی کر سکتے میں بھی محنت کر رہا پیسے آسان نہیں وہ یا اللہ کو
या अल्लाह आप किसी ने डेलीगेट करे ना, इस तो बगैर कोई चारा नहीं। वो ऐसी गैबी ताकत है कौन फई खून दी, अल्लाह को आप है या बंदे देवे सल्तन गैबी। ऐसी कोई मख्फी ताकत है जी इलम नहीं समझ सकता बेने यार कि कर दूंगा, ना दवाई थी ना कुछ ऐसे ने क्या तो हो गया जिमें अल्लाह पा इन्ना मामर हुए शहन कूरा लोग कौन फे कौन ना फोकर सबाब कोई सबाब नहीं उत्थे सिर्फ चाया तो हो गया। फरमाते जदों तू समझा ना कि किसी को भावे फरिश्ते को नबी को वली को जिन को यह ताकत है पोशीदा यक तेरों बिहार नफे का दर्जे लोगों का फायदा भी कर सकता ते नुकसान भी कर सकता। फकुल दुआएं व सनाएं व ताजीम फिर भावे तू ओ थले गोडे रोक रोके बह गया हथ बन के किसी किस्म का अदबर ताजीम इस ख्याल तो किया ना फवाबाद फिर तू पूजा शुरू करती है हूं नहीं तू तौहीद ते रहा यह शिरक। और अगर ये थले चले समझ देना घर बैठा नहीं आवाजा देता तू है ना नहीं टैलीफोन हो यार गल सुन सकता पर कितना डॉक्टर साहब ने सुन लेनी। ये सारे वो लोग है जिन्होंने असं समझते अजय मोहताज है अल्लाह और जे मुकर्रब है उन्होंने समझ नहीं हो कैसी ताकत है असबाब सबूबी जरूरत नहीं सिर्फ उन्होंने चाहना तो हो जाना एक कतन हराम। और इस ख्याल ना फिर तुम भावे वो कबर से सलाम कर जाओ वह भी शिरक और तुम उन्हें आवाज दी आगा से भी शिरक वो न्याज दी ये नहीं उस तरह तुम किसी बंद आके दुआए रहमत करो ठीक है दुनिया चला गया अल्लाह उन्होंने बख्शे वो तुम उन्होंने बंदा समझ गई जे समय नहीं हूँ महकमा मिल गया लोगों की हाजत पूरी कर दी। मैं अपने साथियों को कहूँगा कि हकीकत शिरक जी शावर जुला राम तुला लिखी है बा फी बयान हकीकत से शिरक पहली जिल बा बख्शा ने शिरक भी लिखी ये दो चार सफे भी उर्दू च करके बंदे बंदे तक पहुंचा ताकि जी किस्मत है ना नेक बख्ती वह तौबा कर ले जिन्हें हड़े रहना उन्होंने अपना हाल है। शाह साहब ने इसे गल को क्लीयर किया कि बंद की हद कितों तक जितों अगे बेबसी शुरू हो जाती मैंने रात चाहना नहीं वो कर सकते तक सिर्फ खुदा दी जे समझे ना मैंने वह भी बस उन्हें कहना ही तो हो जाना ये दायरा जरा अल्लाह तला का वो फिर अगर शिरक किस्म लिखिया फिर थले की आदि आते असल हकीकत यह है जेन की बाकी फिर दीन ने बहुत सारी चीज़ा दस दिन सजदा करोगे दूजे ये भी शिरक हो जाना। और अगर तुम उन्होंने आवाज दोगे अस तीन बगैर ला अपन जरूरत मदद मंगोगे ये भी वो शिरक चाड़ना। और अगर अपने मौलवियों और पीर कह दो कि सारे मुर्शद पीर जो हलाल आराम कर हलाल तो डक दें तो अभी उन्होंने आखे रुक जाना हराम का हुक्म देन तो भी कर लेना भी सारी पूजा नहीं गल इन्ना बेहदार इनका दबाए। और अगर जानवर जोड़े उन्होंने सबा कर लगे जावान का ना लो जिन्हों के बारे शाह साहब रंत लाल दूसरी जगह लिखा भी काफिर जोड़े साडे ना मुसलमानों चंगे वो मुनाफिक नहीं सी अरबी जबान जानते हो जी न्याज होंगी सी वह ना लेंगे जी अल्लाह जी रखते थे अल्लाह का ना लेंगे बिस्मिल्ला जी लात के ना तो होंगी बिस्मिल लात आते वो आते क्यों धोखा करी कर देने जी न्याज लात दी है अल्लाह का ना क्यों इन्होंने चलाकी शुरू करती ना अल्लाह ही ले जाओ न्याज जी ना वो गौसे याद होंगी है कोई दाता साहब के दरबार की है कोई फला दी है यह डबल कम गुना का कर दे जबान ना भी धोखा कर दे कि जो गैर उला दी न्याज वह ना लो तो फरमाते भावे वह ना लो वहम ना बेजा साबिल मखसूस दिलम या जिस तरह अल्लाह वा माज बैरान नसर कोई खास खास दरबार रास्थान है उत्थे लिया के दबा कोई अल्लाह ने मुगालता करता आखिरी सूरज बे ना का झगड़ा पा लेंदे हिला बेल के ना ना लवे उड़ता अल्लाह ने उत्थे मा हिला बेल लेगा अल्लाह वखरा रहनता ते ना कहता व मा जो बैरा नस जरा भी किसी आस्थान ने दबा किया सब हराम है उत्थे ले जाना ही दसता बे अल्लाह जी ने आदमी इतने लिया चुके ये बकरा लिया ही चल जाए प्रीत के जहन चे बेहो सारिया मुश्किल हल करता यह फनहू अनजालिक। और इस तरह जिम्मे वेख्या शेर शाह दाइया फिर दुकाना से आदि खा पी जा छेड़ता कोई नहीं एदा ही अरब के अंदर साहेबा बहीरा वसीला हाम जानवर खुले तुरे फिरते निशान लगे थे बे बजुर्गों के ना दे ना कोई हथ पावे बस वो जो मर्जी खा पी जन अल्लाह ने आख्या दिल च बढ़िया है ना बे जिन्हों दिन है जे छेड़िया ना उन्होंने बजुर्गों ने तबाह कर देना। अल्लाह अकबर इस तरह फरमाया फिर दरगाह की ज्यारत लोग हज ले गए अल्लाह तआला दर सूरह करीम अलैहि सलाम ने यह भी दरवाजा बंद किया भी सिवाय तिना मस्जिदों के ना तुम किसी मस्जिद की सफर नहीं करना बाकी मस्जिदों इको जी भावें आली शान बनिया फिर की है उन्होंने कोई दूजिया ना फजीलत नहीं तीन मस्जिद खुदा दे घर ऐसे जमीन थे जेडे एक दूसरे नो आला दुआला मक्का लख नमाज का स्वाद मदीना मुनवरा
1000 नमाज का सवाब है और मस्जिद अक्सा 250 नमाज का सवाब। यह तीन ही अल्लाह के पैगंबर ने बनाई है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी है, रसूलल्लाह दी है, सुलेमान अलैहिस्सलाम दी। इतने भी शाह फरमाते कई लोग जो आते नहीं वो ठीक है, वो ठीक है उन्हें ना मेरा जो ना मतलब रकीदा यही है भावें हो कबर से भावें हो पहाड़। एक शख्स तूर वेखन वास्ते चला गया जिते मूसा अलैहि सलाम ना कलाम होया सी, बाद च मिलया एक साहबी ने उन्होंने कहा यार जान तो पहला मिल पैनों बाई चांस गया तो वेखा ना तू इस तो सिर्फ सफर किया कि पहाड़ वेखन मुकदस पहाड़। फरमाया तिना मसलों की हजूर ने इजाजत दी है, बाकी कोई सानू जान आने की इजाजत नहीं दी। ए थोड़ा जा शिरक का विच बयान हो गया, वरना पूरा मजमून जरा पढ़न दे और फैलाउन दे लै गया। इस तो नजात पाओ कि अल्लाह ने अपनी सल्तनत नहीं वो शोभे नहीं बनाए ना महकमे बना के लोगों को बनते बजू रोजियां दे सून शिफा दे, ये सब कुछ अल्लाह दे अपने को। मेरे नाल कोई दोस्त रल गया, कह लगे तू यार मौलवी अहमद सैन साहब की गल करता नहीं, शिया जरूर है मगर मुहद है, चलो ना मुलाकात ही कराइए सरगोदे। चले गए हदीस ही तो मौलवी साहब को बैठे जी तो एक ने सवाल कर दिया मौलाना कबरां ते जान दा की है। राह च इन्होंने आख्या यार सारी उम्र असि तौहीद बयान कर रहे हैं मगर मौलवी अहमद साहब ने अखीर कर और कह लगा एक नुकता बन लो पल्ले, कबर ते कबर वाले नूं कुछ देन जाना लैन नहीं जाना। जदों लैन गया तुहाडा बड़ा गड़क हो गया, लैन लई अल्लाह हैगा उन्हें यह नहीं आख्या फलाने को देन जाना, उहदी दुआ करनी अल्लाह इहनूं बख्शे रहमत करे। हद तक उन्होंने आख्या रसूला, उन्हें आख्या रसूला की कबरें पाक से कैसे ही जाना, दरूद पढ़ो तो आप सलाम कहो, मंगन नहीं जाना। मंगन का ही है बगैर तू मंगना चाहना भरा मस्ते चला दा मक्के नूं मुंह करते खुदा को मंगला, इत्थे करोगे तू सलाम पढ़ सकदा जिन्ना जी चाहे सलाम पढ़। हजूर का हक यही है उन्हों का एहसान है, सानू दीन मिलिया उन्हों की खैर मंगी कर ला उन्होंने रहमतां दी बारिश बरसा। तो एक ने फिर ना बेना जी दुख दी रह गया जरा क्या भी भावे इमाम अली रज़ा दी कबर होवे, हुण तू उसके अंदर मशहद बादशाह के दरबारों से वड्डा दरबार पर लंगर हर वे चल रहे आते जाते मुसाफर खा रहा वखरा महकमा लाइब्रेरी जुदी है मस्जिद जुदी बादशाह को दरबार ने जे मशहद से तो पूछा भाई भावें इमाम अली रज़ा दी कबर हो क्या भावें अली रज़ा दी होवे उत्थे भी उहदी दुआ ही करन जाना लैन नहीं जाना। नुकते की गल है दुआवां जो सिखाइयां कब्रस्तान दो ही अल्लाह के रसूल भी सुनने तो सिर्फ इन्ना कुरान उत्थे जाके पढ़न का हुक्म, कुरान पढ़नी मस्जिद थोड़ी घर थोड़ा पढ़ के बख्शदा, फिर कबर ते सिर्फ सलाम और दुआए मगफर दो चीज़ा सुनने तो साबित है। जाओ तो सलाम कौन वो भी दुआ ही है कि अल्लाह तुहाडे ते रहमत करे सलामती करे, दुआ कर सकते हाथ उठा के भी कर सकते। हजरत उमर मन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाउंदी मेरी बारी सी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो लेट गए, थोड़ी देर बाद ना आपने ख्याल किया भी मैं सौं गई। ख्याली चीज़ा खत्म करो, जो दीन है ना उन्होंने मनो, खुदा खुदा है रसूल सारी उम्मत का सरदार है मगर खुदा ही नहीं। आप फरमाउंदी नबी अलैहि सलाम ने समझिया भी मैं सौं गई हाँ हालांकि मैं सुती नहीं थी। अकीदा हुंदा इल्म में गैर दा हाजर नाल ते अम्मा नहीं फड़ लेंदे ते तू नबी को रही अजे तेने ना भी नहीं पता लगा भी नबी जानता कि नहीं तू सची। फरमाया हजूर ने समझिया कि मैं सौं गई हैगी सी मैं जाग जी। आपने आहिस्ता जी जुत्ती पाई और आहिस्ता दरवाजा बंद किया उठे चल गया। मैं पिछे पिछे जरा हटवी ना तुरते औरत सी औरत की अपनी तबीयत और फितरत भी होर भी नौ बीवी अठ बीवियां शायद हजूर किसी होर वाल चले गए मगर नबी अलैहिस्सलाम ज्यों निकले बकी अल चले गए कब्रस्तान ते मैं दूर हट के वेंदी रही तो रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने जाके सलाम किया ते हाथ उठाए और बहुत देर दुआ की फिर छड़ दी फिर चुके फिर दुआ की तीन बारी आपने हाथ उठा के ना दुआ मंगी फिर वापस मुड़े ते मैं जल्दी ना काली काली आके बिस्तर से लेट गई। नबी अलैहिस्सलाम भी आके लेटे कि आपने वेख्या भी सीना तक तक वजन दिया साह चढ़िया तो फरमाया शाह की गल हुई है तो फरमाया यार रसूला अल्लाह के नबी तो सुबह किसी होर की गल हों मैं कोई बहाना बना ली असली गल आ कि मैं थोड़े पिछे गई थी इस ख्याल से गई थी। आपने मैं दस ऐसा अल्लाह का रसूल जुलम कर सकता बारी तेरी है जिब्रील अलैहिस्सलाम आए थी तो मैंने वेख्या बे अल्लाह के रसूल तेरा हुण दुनिया तो जाने का वक्त आ गया अपने साथियों नूं विदा कर उन्होंने दुआ कर जाके तब मैं हाथ उठा के दुआ की। तो इमाम इब्न इमाम रहमतुल्लाह अलैह हिदायत की शरह फतुल कबीर फरमाते सुन्नत तो सिर्फ दो शां साबित है सलाम कह ते बख्शी की दुआ मंग कबर वालों को लैन नहीं जान लैन लई अल्लाह हैगा जो तुहानूं मुश्किल दरपेश है वह उन्होंने सुनाओ
सुनूंगा। रोज देखा अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम ने आख्या, खुद कुरान ने किया, फनादा फिर जुलमात अल्लाह इलाहा इल्ला, किन्ने अंधेरे से जिथे यूनुस अलैहिस्सलाम ने पुकारा। अल्लाह ताला को मोहताज है, किसी टीवी स्टेशन पे जाओ या टेलीफोन को लबो हूं तत्काल सुनी, अंधेरे से रात समुंदर दी तह मछली का पेट, उतों को फरियाद सुन सुनाने का मौका सी, उत्थे अंधेरिया तो ने मैंने पुकारा, अल्लाह के रसूल ने जमानत दी मेरे भाई यूनुस की दुआ जरा पढ़ के मंगूगा रब को, अल्लाह की जरूर सुनूंगा। उस वे क्या ला इलाहा इल्ला अंता, तेरे सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं, सुभानक तू पाक, तेरे तो एतराज कोई नहीं, तू मैंने इतने क्यों पाया, मैं मनना तू जो करना ठीक है, नहीं कौन तो मेरा द्वार, कसूर मेरा ही, मैं क्यों हुक्म तो बगैर वतन मुल्क तो निकलिया, मैं गलत कर रहा, तू पाक है, मुश्किल तेरे तो सिवा कोई नहीं हल कर सकता। हजूर ने फरमाया जिनून मेरे भाई मछली आड़े की दुआ करो, अल्लाह सुनूंगा। और चल अल्लाह फरमाता बना जैना मेरे गम, कैसी इन्नी परेशानी चुनू कटिया, तो अगे मैंने तुम्हें सुनाता भी नहीं कहना भी यूनुस ना हो गया, वो कजार एक नंजर मोमिनी मनने वाले जिन्हें ना क्यामत तक उन्होंने मैं इतना ही मुश्किलों चो करता रहूंगा, जे नहीं आना धक्के खाने तो फिरते रहो, अखीर तुम फिर तुर के ना आखना सारे दरबार वेख ले, पर जी अल्लाह नहीं सी मंजूर, तो पहला ही अल्लाह नहीं मंजूर तो टिकता इंशाअल्लाह खैर हो जूगी, इन्नी खे खा के मुड़ना फिर कहना अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के हुक्म से आ जा चुप करके। ऐ तुहाडे सामने मसनून जिक्र लगे, नमाज पढ़न तो बाद आप जड़े पढ़ते उन्हें चाहिए सी अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा आता, जड़ी शायद तू देना चाहे को रोक नहीं सकता, वला मानिअ लिमा आता जड़ी तू नहीं देना चाह जड़ी तू दे देवे उन्हें को रोक नहीं सकता। फलाने ने बनया कौन माईदा लाल जमया बना, कोई कारोबार नहीं बन सकता, औलाद नहीं बजा उतो ही छुड़ा ही नहीं तो उन्होंने कह छुट जूगा, वला यनफा मिनकल जद पावे को किडी शान वाला किडे मरदे वाला अल्लाह के मुकाबले तुझी कोई हैसियत, कैडी प्यारी दुआ जी हर नमाज तो बाद बड़ा यन फजल दर्दे मैं डट। एक मैं आखिर से अपनी तरफों मुहब्बत देता और कह देना, मैं नमाज फजर तो बाद माशा लो कहना ला हौला वाला कुवत इल्ला बिल्लाह रजीम, सौ बारी पढ़ लिया करो इंशाअल्लाह उस दिन सारे कम हाल ही है, माशाअल्लाह कहना अल्लाह ने चाहना होना ला हौला वाला कुवत इल्ला बिल्लाह रजीम, सौ फजर तो बजा ही नहीं काफी है, अल्लाह आ जाओ अल्लाह के रसूल आख्या जे कलमा पढ़ के शिरक ना करता मरेगा तो कभी ना कभी छुट जाएगा, ये पहला ही या आखिर दिन जे शिरक होया तो फिर अल्लाह आंदा मैं उत्ते जन्नत हराम करती है तेरा ठिकाना दोज़खी है, हुण मार ला आवाजा जे किसी मार सकदा, रसूल कहा चाहता कि उसे पुकारे फिर रब दे कहन से गौसे आदम आ फलाना, मगर दरम्यान खंद खोजूगी कोई मदद ही नहीं आऊगी, फलम यस्त जी कहना होना फिर मदद हुने ही मुगालता दूर हो जाए तो चंगी गल है। अल्लाह के रसूल सलाम और नेकली दुआवां करो, दरूद शरीफ पढ़ो सारे, और मैं भी एक दरूद शरीफ होर पढ़ देना बहुत अच्छा, और सब बारी भी अगर तुम पढ़ लिया करो बहुत ज्यादा, अल्लाहुम्म सल्ले अला मुहम्मदिन सलातन तकून लका रिज़ा मल हक यदान आतिल वसीलत वल मुकामुल महमूद अल्लज़ी वत्ता वज्जयन्ना माहु अहदु وصلی علی جمیع اخوانہ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین آپ تے بھی رحمتاں کر اور ساری طرفوں حضور نو صلہ دے جدے حضور حقدار ہے جدے آپ دا حق بھی ادا ہو جائے تے تو ہی خوش ہو جائے میرے نبی دے یارے نے صلاۃ دا حق ادا کر رہا تے جڑے ہور بھی رسول اللہ دے پائی ہے نبی یا صدیق یا شہید ہے انہاں تے بھی اپنی رحمتاں کر اے درود پاک بھی لکھ کے دے تقسیم کرو اللہ قبول کرے اللہ اللہ رکھو रसूल अलैहिस्सलाम अपने थान से नेक लोगों उन्हें जगह से अदब करो मगर हाजत मंगना तो मुश्किल कुशाइयां जड़ियाँ रब से रहन दो ये महकमा रब दे अपने कोल तो रिटायर नहीं होया आप ही सारे सुनता तो आपे समीओ दुआ इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ मंगी तो आखिर गरंटी की दी है कि रब है मेरी सुन दे औलाद नूं ठीक इन्ना कसम युद्धा दुआवां दा सुनण वाला सिर्फ तू आ होर किसी नूं क्यों आखा واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه الله اكبر ابي احد شرف हो जाओ नेड़े साढ़े मस्जिद मुतली
ਹਾਜੀ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਦੇਰ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮੁਤਾਲਬਾ ਸੀ, ਮਗਰ ਹੋਰ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਕਰੀਬ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਵਾਰ ਮੌਕਾ ਆਉਂਦਾ ਰਿਹਾ। ਤੋ ਦੋ ਬੱਚੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ, ਤਾਰੀਖ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹੀ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੋਫੀਕ ਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਅੱਲਾਹ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅਜਰ ਲਊਗਾ। ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰੇ ਕੋਈ ਆਦਮੀ, ਉਹ ਵੀ ਬੜੀ ਨੇਕੀ ਉਹਦੀ, ਅਤੇ ਪਹਿਲ ਜਿਹੜਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਬਾਅਦ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਉਹਨੂੰ ਇਕੱਲੇ ਨੂੰ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ। ਇਹ ਦੋ ਬੱਚੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਲਈ ਕੋਈ ਸਮਾਨ ਕਰ ਦਿਓ, ਜਾਣਦੇ ਦੋ ਬੱਚੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਲਈ ਕਮ ਅਤ ਕਮ ਕੁਛ ਹੋਣਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ। ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਤੋਫੀਕ ਦੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਜੁਮੇ ਦਿਨ ਤਕਰੀਬਨ 40,000 ਲਿਖਿਆ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, 40,000 ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਹੌਸਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਆ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਹੀ ਦਿੱਤਾ, ਵਹਿਨਾ ਹੁਣ ਵਾਰਸ ਹੁਣ ਕੁਰਾਣੇ ਪਾਕ ਜਾਂਦਾ, ਤੂੰ ਛੱਡ ਜਾਣਾ ਅਖੀਰ ਮੇਰਾ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਣਾ, ਦੇ ਦੇ ਜੀਂਦੀ ਜਾਨ ਤੇਰੇ ਕੰਮ ਆਊਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਤੇਰਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਖਾ ਲਿਆ ਪਹਿਨ ਲਿਆ ਜਾਂ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਗਿਆ, ਬਾਕੀ ਭਾਈ ਪਿਛੜਿਆਂ ਦਾ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਨੇਕ ਵਰਨ ਨੂੰ ਭਾਵੇਂ, ਤੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੋਣਾ, ਆਪਣੇ ਖਾਤੇ 'ਚ ਕੋਈ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ। ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਤੋਫੀਕ ਦੇ ਦੋ ਬੱਚੀਆਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਦਿਓ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ। ਐ ਮੌਲਾਨਾ ਫਕੀਰੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚਲਾਨ, ਕਿਤਾਬਾਂ ਉਧਾਰ ਮੰਗਵਾਈਆਂ 10 ਰੁਪਏ ਕਾ ਦਿਨ ਖੁਤਬਾ ਤੇ ਮਦਰਾਸ। ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਸੀਰਤ ਨਬੀ ਦੇ ਸਈਦ ਸੁਲਮਾਨ ਰਜ਼ੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਦੇ ਲੈਕਚਰ ਨਿਚੋੜ ਆ, ਜ਼ਾਦੁਲ ਮਾਦ ਕਾਜ਼ੀਆਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੇ ਖਿਦਮਤ। ਇਹ ਕਿਤਾਬਾਂ ਮੌਲਾਨਾ ਕੋ ਵੇਖ ਕੇ ਦੇਦੀ ਜੇ ਬਜਾਦ ਲੈ ਜਾਇਆ ਕਰੋ, ਆਪ ਵੀ ਪੜ੍ਹੋ, ਸਿਰਫ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ, ਖੁਦ ਮੁਤਾਲਾ ਦੀ ਆਦਤ ਪਾਓ, ਫਿਰ ਇਲਮ ਪੁਖਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ, ਕੋਈ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਆਦਮੀ ਪੁੱਛ ਵੀ ਸਕਦਾ। ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਕੀ ਅਮਲ ਕਾ ਸਵਾਬ ਕਿਸੀ ਦੂਸਰੇ ਕੋ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਇਸ਼ਾਰ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਬਥੇਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੇ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਕਾਹਨੂੰ ਆਖਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਨੇਕ ਲੋਕ ਕਾਇਲ ਆ, ਬਾਕੀ ਅੱਗੇ ਰੌਲਾ ਹੀ ਰੌਲਾ। ਇਮਾਮ ਮੁਨੀਫਾਰਮ ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਬਿਨ ਹੰਬਲਾਂ ਦੇ, ਹਰ ਨੇਕੀ ਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੋ, ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖੋ, ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਦੇ ਸਕਦੇ ਜੇ। ਇਮਾਮ ਮਾਲਿਕ ਅਰਬ ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਫੀ ਆਉਂਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਪੈਸੇ ਟਕੇ ਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਕੇ ਕਰੇ, ਇਹ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਸਵਾਬ ਨਹੀਂ ਬਖ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਦਾ ਬਖ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਰੌਲੇ ਆ। ਉਂ ਜੇ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਸਮਝਦੇ ਸਿਵਾਏ ਉਸ ਨੇਕੀ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਉੱਤੇ ਫਰਜ਼ ਸੀ ਰੱਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ, ਮਗਰ ਬੁਢਾਪਾ ਆ ਗਿਆ, ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਗਈ, ਮੌਤ ਆ ਗਈ, ਹੱਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ, ਹੱਜੇ ਬਦਲ ਉਹਦਾ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਜਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਆਖਿਆ ਖੈਰਾਤ ਦਾ ਮਸਜਿਦ ਨਲਕਾ ਲਵਾ ਦਿਓ, ਜਾਂ ਫਲਾਂ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਓ, ਉਹ ਵਿੱਚੇ ਗੱਲ ਰਹਿ ਗਈ। ਇਹ ਨਿਆਬਤ ਖਾਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਕੰਮ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਖੁਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮਗਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ, ਉਹਦਾ ਨਾਇਬ ਬਣ ਕੇ ਕੋਈ ਕਰ ਰਿਹਾ। DNA ਦਾ ਹੀ ਸਬੂਤ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਵਾਬ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁੜ ਕੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹ ਸੋਚੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਂ ਨੇਕੀਆਂ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਦੇਵਾਂ, ਹੈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਇਸਮਾਇਲ ਸ਼ਹੀਦ ਦੀ ਸੱਚੀ ਹੈ ਕਿ ਨਿਆਬਤ ਦੀਨ 'ਚ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਸਾਲੇ ਸਵਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਬਾਕੀ ਇਹ ਮੈਂ ਹੀ ਅਗਰ ਇੱਥੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿਆਂ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਨਾ ਲੱਗੇ, ਚਲੋ ਕੁਛ ਨੇਕ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੱਜ ਕਰਦੇ ਰਹੋ, ਮਗਰ ਉਹਦਾ ਤਰੀਕਾ ਗਰੀਬਾਂ ਮਸਕੀਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ, ਕਿਸੇ ਐਵੇਂ ਪੀਰ ਮੌਰੀ ਦੀ ਜੇਬ ਭਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਉਹ ਸਵਾਬ ਆਉਣਾ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਲੱਭਣਾ। ਅੱਲਾ ਤੌਫੀਕ ਜੀ, ਅੱਲਾ ਮੁਸੱਲੇ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਨਬੀ ਉਮੀ وازواج امهات المؤمنين وذريته واهل بيته كما صليت على آل ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد النبي الامي وازواج امهات المؤمنين وذريته كما باركت على آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون